नमस्कार, मैं उज्जवल कुमार सिंह आप लोगों के समक्ष अज्ञेय की एक कविता असाध्य वीणा को लेकर प्रस्तुत हूं, जिसके माध्यम से कविवर यह बताना चाहते हैं कि जिस प्रकार से एक वीणा को एक सच्चा साधक, एक सच्चा वीणा वादक ही बजा सकता है, उससे तान निकाल सकता है, उसी प्रकार यह जो जीवन है, अगर हम जीवन के प्रति अपने आप को समर्पित कर दे तभी इस जीवन का रसास्वादन हम कर सकते हैं। तो आइए हम कविता का पाठ करते हैं। आ गए प्रियबंद केस कंबली गुफा गेह, राजा ने आसन दिया कहा कृत कृत हुआ मैं तात पधारे आप, भरोसा है अब मुझको साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का, गण दौड़े लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गई प्रियबंद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से, घने वनों में जहां व्रत करते हैं व्रतचारी। बहुत समय पहले आई थी, पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्रकृत ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीटी तरु से इसे गढ़ा था। उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे, अपने कंधों पर बादल सोते थे। उसकी करी शुंडों से डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहरी उसके बक्कल से कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक, उसकी गंध प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसी किरीटी तरु से वज्रकृत ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हठ साधना यही थी उस साधक की, वीणा पुरी हुई साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ। दर्पचूर कोई ज्ञानी गूंगी, आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई। पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्रकृति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियबंद लो, यह सम्मुख रही तुम्हारे वज्रकृति की वीणा। यह मैं यह रानी भरी सभा, यह सब उदग्र प्रत्युष्ट जनमात्र प्रतीक्षमाण। केस कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया वीणा। उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच करके प्रणाम स्पर्श, छुअन से छुए तार। धीरे बोला राजन, पर मैं तो कलावंत नहीं हूँ, शिष्य साधक हूँ। जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी वज्रकृति, प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा। ध्यान मात्र इतना तो गदगद कर देने वाला है। चुप हो गए प्रियबंद, सभा भी मौन रही। वाद्य उठा साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों का मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियबंद क्या सोता है। केस कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया तार पर। वीणा सचमुच क्या है असाध्य, पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रियबंद साध रहा था वीणा। नहीं अपने को शोध रहा था, सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था उसी किरीट तरु को। कौन प्रियबंध है कि दंभ कर
कौन प्रियबंध है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे। कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था, जिसके साक्षी के आगे था जीवित रही किरीटी तरु, जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकाल्प प्रियबंध। ओ विशाल तरु शत सहस्त्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित रूप संवारा। कितनी बरसातों कितने खद्दोतों ने आरती उतारी, दिन भौरे कर गए गुंजरित रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी क्रीड़ा काकली डाली डाली को कपा गई। ओ दीर्घकाय ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप। मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं अनिमेष स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक। कहा साहस पाऊं छू सकूं तुझे तेरी काया को छेद। बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करे आघात। छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत, जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों ने स्पंदित प्राण रचे गए। नहीं नहीं वीणा यह मेरी गोद रही है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूँ। ओ तरु तात संभाल मुझे, ओ हर किलक पलक में डूब जाए। मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर। तेरे अनुभव का एक एक अंतःस्वर। तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय। गातूं तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पुरे रिते विश्रांति पाए। गातू यह वीणा रखी है तेरे अंग अपंग, किंतु अंगी तू अक्षत आत्म भरित। रसविद तू गा मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा। स्मृति का स्तुति का तू गा तू गा तू गा तू गा। हाँ मुझे स्मरण है बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटापट। घनी रात में महुए का चुपचाप टपकना। चौके खग शावक की चिहुक। सीलाओं को दुलारते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद। कुहरे में छनकर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप। गड़ड़िए की अनमनी बांसुरी कठफोड़वे का ठेका। फुलसुंघनी की आतुर फुरकन। ओश बूंद की ढरकन इतनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर श्रृंगार का फूल बन गई। भरे शरद की ताल लहरियों की सरसर ध्वनि। कुंजों की क्रेंकार कांद लंबे टिटिभ की। पंख युक्त शायक सी हंस बालका। चीड़ बनों में गंध अंध उन्मद मतंग की। जहां तहां टकराहट जल प्रपात का प्लुत एक स्वर। झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संस्कृति की साय साय। हाँ मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़। हाथियों का मानो चिघाड़ रहा हो यूथ घर घड़ाहट।
चढ़ती बहिया की रेतीले कगार पर गिरना, छप छपाड़ झंझा की फुफकार, तप्त पेड़ों पर अररा कर टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत जमे पाले ले तनी कटारी सी, सूखी घास की टूटन ऐठी मीठी का स्निग्ध घास में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र अनगुंज सांस खोई सी, धीरे धीरे नीरव। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ऊट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नानाविध आतुर तृप्त पुकारें, गर्जन, घुरघर, चीख, भूख, हुक्का, चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित, जल पंछी की चाप थाप, दादुर की चकित छलांगों की पंथी के घोड़ों की टाप धीर, अचंचल धीर थाप भैंसों की भारी खुरकी, अचंचल धीर थाप भैंसों की भारी खुरकी। मुझे स्मरण है उझक छितिज से किरण भोर की पहली जब तकती है ओश बुंद को, उस क्षण की सहसा चौकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियां असंख्य झूमती करती है गुंजार, उस लंबे बिल में क्षण का तंद्राल लस ठहराव, और सांझ को जब तारों की तरल कंपकपी स्पर्शहीन झरती है, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी, निशंख स्वत्सा युवती माताओं की आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लीयमान। मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको, सुनता हूं मैं हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे शोक वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूँ। मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूँ, सुनता हूँ मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लीयमान, मैं नहीं मैं कहीं नहीं, ओ रे तरु, ओ वन, ओ स्वर संभार नादमय संस्कृति, ओ रस प्लावन, मुझे क्षमा कर भूल अंकी चंता को मेरी, मुझे ओट दे ढक ले छाले, ओ षणन्य मेरे गुंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले, आ मुझे भला तू उतर बीन के तारों में, अपने से गा, अपने को गा, अपने खगकुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों की चौकड़ियों को ताल बांध, अपने छाया तप वृष्टि पवन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाड़ी दे, तू गा तू सन्निधि पा, तू खो तू आ, तू हो तू गा। राजा आगे समाध्यस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा, किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता चालिक मायावी, सधे करों से धीरे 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 डाल रहा था जाल हेम तारों का, सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघली ज्वाला सी झलक गई, रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया, अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू, जिसमें शीत है अखंड, ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभामय, डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे, सब अलग अलग एकाकी पार तरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशकाय, बरमाल लिए गाती थी मंगल गीत दुदुम्भी,
दूर कहीं बजती थी। राजमुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फल शीरीष का ईर्ष्या महदाकांक्षा द्वेष चाटुता। सभी पुराने लुगड़े से झड़ गए, निखर आया था जीवन कांचन। धर्म भाव से जिसे निछावर कर देगा, निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध गई। तुम्हारे ये मणिमाणिक कंठहार पट वस्त्र मेखला किंकड़ी, सब अंधकार के कण है, आलोक एक है प्यार अनन्य। उसी की विद्युलता घेरती रहती रस भार मेघ को थिरक, उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है आश्वस्त। सहज विश्वास भरी रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना इसको, वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसकी आतंक मुक्ति का आश्वासन इसको। वह भरी तिजोरी में सोने की खनक उसे, बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुशबू। किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे की मंडी की ठेल मेल ग्राहकों की स्पर्धा भरी बोलियां, चौथी को मंदिर की तालयुग घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की समचोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक। बटिया पर चमरौधे की रूंधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेढ़ से बहते जल की छुल छुल, इसे गमक नट्टिन की एड़ी में घुंघरू की, एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढाल, इसे सझा गोधुली की लघु टुन टुन, उसे प्रलय का डमरुनाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई पर, उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तीरे झीपे जागे, ओ रहे वंशवद्ध स्तब्ध, ईतया सबकी अलग अलग जागी, संगीत हुई पा गई विलय। वीणा फिर मुक हो गई, वीणा फिर मुक हो गई। साधु साधु उसने राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सत लड़ी माल। हे स्वरजित धन्य धन्य संगीतकार, वीणा को धीरे से नीचे रख ढक मानो गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा मां हट जाए। दीठ से दुलारती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा आवर्जन, बोला श्रेय नहीं कुछ मेरा, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथा थी। महाशून्य वह महामौन अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियवंद के शकंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक, ओ मेरी वाणी भी मौन हुई। इस कविता के माध्यम से जैसा कि आप सुने कि जितने भी लोग उस सभा में बैठे हुए थे, सबको अलग अलग स्वर सुनाई दी, सबको अलग अलग राग सुनाई दी। यह राग जिंदगी का राग है, जो जीवन को जितना समर्पित करता है, जो अपने अहंकार को त्याग कर जीवन को जितना समर्पित करता है, वह जीवन का उतना ही रसास्वादन कर पाता है। अब इस कविता को का मूल पाठ ही करना था, तो इसलिए इस कविता का मूल पाठ समाप्त हुआ। थोड़ा सा अर्थ संदर्भ मैंने बताने की कोशिश की, और अगर आप लोगों को अच्छी लगी हो तो आप अपनी प्रतिक्रिया हम तक अवश्य प्रेषित करेंगे, और हमारे चैनल साहित्य गंगा को
जरूर सब्सक्राइब करेंगे और बेल आइकन दबाना न भूलेंगे। आप सबों ने ध्यानपूर्वक सुना, इसके लिए आपका तहे दिल से शुक्रिया।